हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट सौरभ तिवारी। वेलकम टू एके ऑटोमोबाइल्स। कुछ दिन पहले हमारे वर्कशॉप में मारुति डिजायर कार आई हुई थी। इस डिजायर का बम्पर, फेंडर और हेडलाइट डैमेज था। इसको हमने इंश्योरेंस कवर में रिपेयर किया है। उसके बाद हमने नए बम्पर पे प्लास्टिक प्राइमर मारा है। प्लास्टिक प्राइमर मारने के बाद उस पर प्राइमर मारा गया 2 कोट। उसके बाद उसका पेंट मारा गया है। पेंट का काम कंप्लीट होने के बाद हमने गाड़ी की फिटिंग की है। गाड़ी से रिलेटेड कोई भी काम हो तो आप हमारे वर्कशॉप पर जरूर विजिट करें। हमारा पता है नियर आरटीओ ऑफिस, गंज ख्वाजा, चंदौली, उत्तर प्रदेश।